आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि ये इलेक्ट्रिक कॉफ़ी मेकर में चाय कैसे बनाते हैं। मैंने 2 कप पानी लिया है यहाँ पे। इसमें अब इस पानी को, जैसे मैंने पहले कहा था, आपको इस जगह पे पानी डालता है। इस जगह पे हम पानी डाल लेते हैं। पूरा पानी हमने इसमें भर दिया है। अब जैसे कि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था इस वेसल को कैसे लगाते हैं, उससे पहले हम इसको ओपन कर लेंगे यहाँ से। एंड इसमें इस टी बैग के, कॉफ़ी बैग के अंदर चाय की पत्तियाँ हम डालेंगे। एक स्पून, 2 स्पून, मैं यहाँ पे 3 स्पून चाय की पत्तियाँ डाल रहा हूँ। इसको इसमें रख दीजिएगा। ये आ गया आवाज, ये हो गया लॉक। अब इसको, वेसल को हम ऐसे रख लेते हैं और मैं स्विच ऑन कर देता हूँ। वेसल हमारा फिट है और ये ऑन कर दिया स्विच। बहुत फास्ट पानी बॉईल होके फिर यहाँ से इसके अंदर आता है। इसमें जो चाय का पत्ती है उसको डाइल वो करके पूरा एसेंस यहाँ पे आ जाता है। अब देख सकते हैं राइट हैंड साइड में जो हमने पानी डाला है वो पूरा पानी यहाँ से निकल के पूरा गर्म होके फिर वो यहाँ पे भर जाता है। काफ़ी लोग मेरे से कह रहे थे कि हम कॉफ़ी बहुत कम पीते हैं, चाय ज़्यादा पीते हैं, तो मैंने उनके लिए ये इलेक्ट्रिक कॉफ़ी मेकर में चाय कैसे बनता है, चाय कैसे बना सकते हैं, इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये ऑटोमेटिक कट ऑफ नहीं होता है, तो इसलिए जस्ट पूरा पानी ख़त्म हो जाएगा, मैनुअली हमें ऑफ करना पड़ेगा। अब देख सकते हैं पूरा पानी यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ।
ये आपका चाय तैयार। ये देखिए, ये चाय तैयार।